दोस्तों इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था कि आप कैसे ट्विटर स्पेस में ज्वाइन हो सकते हैं और ट्विटर स्पेस को कैसे यूज कर सकते हैं, जिसमें लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, उसमें काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आए हैं। बताऊं तो दोस्तों उसमें और सबसे ज़्यादा कमेंट क्या है आपको मालूम है कि दिखा आपको ये बता देता हूं कि उसमें सबसे ज़्यादा कमेंट आया है कि भाई मैं ट्विटर को यूज कर रहा हूँ, उसमें आवाज़ ही सुनाई नहीं पड़ रहा है स्पीकर का, न किसी होस्ट का। तो कैसे आप ट्विटर को कैसे ट्विटर पर आप ये सेटिंग इनेबल कर सकते हैं ताकि आपको ट्विटर पर जब भी स्पेस ज्वाइन करें तो आपको वहां पर आपको ये ट्विटर पर आपको आवाज़ सुनने को मिले। तो उसके लिए सबसे पहले आप देख सकते हैं स्पेस पर ज्वाइन करके आपको स्पेस क्रिएट कर लेना है। इस तरह से आपको जैसे आपको नहीं करना है बल्कि स्पेस में जब ज्वाइन होते हैं तो सिंपली उस तरह का क्रिएट करना है। जैसे कि आप इस स्पेस पर अगर यहाँ पे स्टार्ट योर स्पेस करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माइक ऑफ। पहले तो सबसे पहले अगर आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है तो ट्विटर को अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ माइक ऑफ दिख रहा है तो सिंपली माइक इज ऑन कर देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको आना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से एडजस्ट करना है, एडजस्ट सेटिंग में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट में आना है, साउंड इफेक्ट को ऑफ या ऑन कर सकते हैं। इस तरह से आपको करने के बाद आपका ये जो ट्विटर का है आपको आवाज़ सुनाई देने लगेगा। उसके बाद आपको और भी यहाँ पर सेटिंग्स है जिसमें आपको आना है और इस तरह से आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। देख सकते हैं यहाँ पर और भी कोई भी सेटिंग में आपको नहीं जाना है, सिंपली आपको करना वही है जैसे मैंने बताया। तो दोस्तों इस तरह से आपको सेटिंग ओपन करने के बाद आपको टोटल सुनाई पड़ने लगेंगे। अगर नहीं सुनाई पड़ रहे हैं तो आप उसे ट्विटर को अपडेट कर सकते हैं और आपको माइक का परमिशन आता है यहाँ से। इस तरह से आपको माई ट्विटर के इस ट्विटर में इस तरह से आपको ट्विटर पर क्लिक करना है और इस तरह से ट्विटर के इसमें जाना है। यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको ई कर देता हूँ। आपको यहाँ से ट्विटर के इसमें आना है, ट्विटर के इस तरह से आपको ट्विटर के मेन इसमें जाना है, इस तरह से ट्विटर इन्फॉर्मेशन में। और यहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ से परमिशन में माइक्रोफोन का परमिशन इनेबल कर देना है। आपको ये परमिशन इनेबल करने के बाद आपको ट्विटर में सुनाई पड़ने लगेगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़